अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम टू कादर स्पोर्ट्स। ये हमारे पास बैट है जी WS का, जो सेंटर से भी टूटा हुआ है और फ्रंट साइड इसकी बिल्कुल बेकार है। भाई ने बोला यार इसको अच्छे तरीके से रिपेयर करें और हम इसको बैलेंस करके दें हमें। तो आइए बैट का काम करते हैं। वीडियो में हमारे साथ ये चेक करें। सबसे पहले हम इसको केमिकल लगा रहे हैं। केमिकल लगाने के बाद हम इसको सी क्लैंप लगाएंगे और उसके बाद 1-2 दिन के लिए रखेंगे। तो अगर आप भी किसी भाई ने बैट तैयार करवाना किसी भी किस्म का, तो हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। बैट रिपेयरिंग का काम तसल्ली बख्श किया जाता है। तो ये चेक करें जी, अच्छे तरीके से हमने सी क्लैंप इसको लगा दिए। तो और ये मुकम्मल सफाई हमने इसकी कर दी है। बैट की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर फॉलो लाजमी करें। शुक्रिया।